दूसरी पेटी भी ओपन कर ली है, देखते हैं इसमें। ये देखो लिनोवो का लैपटॉप है, बहुत ही बढ़िया थिंक पैड है। एचपी का बहुत ही प्यारा लैपटॉप है, बिल्कुल देख लो कंडीशन देखो, बिल्कुल साफ़ सुथरी अनटच। ओहो ये देखो क्या बुलबुल का बच्चा, बिल्कुल एकदम प्यारा एचपी का लैपटॉप। स्टार्टिंग प्राइस 2999 सिर्फ। आसूस का लैपटॉप है, कंडीशन थोड़ी नॉर्मल है, ओके है मगर। और ये देखो लिनोवो का लैपटॉप, देखो कितना प्यारा लैपटॉप है, और कंडीशन चेक करो आप एक बार इसकी। जल्दी से ड्रीम लैपटॉप पे विजिट